देखो, भारी भरकम जेसीबी मशीनें मिट्टी खोदने के अलावा दो ऐसे काम भी करती हैं जिनके बारे में आपने शायद कभी सोचा भी नहीं होगा। सबसे पहला, जेसीबी का इस्तेमाल पेड़ों को काटने और छीलने के लिए भी किया जाता है। इसके लिए जेसीबी के आगे एक नुकीला ब्लेड लगा दिया जाता है जो पेड़ को बिल्कुल पनीर की तरह आसानी से छील देता है। कई बार जेसीबी के आगे एक खास प्रकार का कट्टर लगा दिया जाता है जो पेड़ को जड़ से काट देता है। दूसरा, जेसीबी मशीन का इस्तेमाल बिल्डिंग या सड़क निर्माण के दौरान कंक्रीट को उठाने के लिए भी किया जाता है, क्योंकि इसके बकेट में एक बार में काफी मात्रा में कंक्रीट भरा और उठाया जा सकता है, जिससे काम तेजी और आसानी से हो जाता है।